एक अकेला फ्रिज कंबल में लिपटा हुआ सड़क पर चल रहा है। अरे भाई, कहाँ जा रहे हो? बॉस ने टेम्परेचर बहुत कूल कर रखा है। मुझे ठंड की वजह से बुखार हो गया है। मैं डॉक्टर के पास जा रहा हूं। आखिरकार उसे उम्मीद मिली एक डॉक्टर क्लिनिक। तो आपको ठंड कब से लग रही है? ये तो ओवरकूलिंग का केस लगता है। चिंता मत कीजिए, मैं कॉम्प्रेसर बूस्टर लिख देता हूं। प्रिस्क्रिप्शन हाथ में और कूलिंग कोर में गर्माहट लिए फ्रिज बाहर निकलता है।